बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम अहबाब को अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे। दोस्तों, बहुत ज़्यादा लोगों को सुबह के वक्त या तो नाक बहुत ज़्यादा बंद हो जाता है या फिर उनको बहुत ज़्यादा स्नीजिंग यानी छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। अगर आप में से भी किसी दोस्त को या आपके किसी रिलेटिव को या किसी भी जानने वाले को भी ये प्रॉब्लम होती है, तो फिर आपने क्या करना है, सुबह के वक्त अगर आपको नाक बंद हो जाए तो फिर आपने होम्योपैथी की एक मेडिसिन आती है लाइकोपोडियम, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। अपने करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करनी है। अगर आपको छींकें बहुत ज़्यादा हैं तो फिर इलियम सीपिया बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसको भी आपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करना है। कोशिश करें कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। उम्मीद है मेरी ये वीडियो तमाम दोस्तों को बहुत पसंद आएगी। इसको आप दोस्तों में भी शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।